ये फुजीरा के अंदर जी हमने एक कबूतर पाले हुए हैं। बहुत ही प्यारे प्यारे कबूतर हैं। ये जी इनका खाना है, दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। देखो जी एक हफ्ते ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਿੱਟਾ ਮੁਕਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ 50 ਕਿਲੋ ਵਾਲਾ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। आ जाओ भाई, आ जाओ आ जाओ। मैं पानी पान मार दी डाल रही इधर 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 जा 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 आ जिथे चिट्टा कबूतर है उसे आहो इत्थे पा खलार के, खलार के सोने खलार के। दुबई ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੂਤਰ ਉਤਾਰੇ ਹਨ। ਤਿੰਨ ਬਹੁਤੇ ਨੇ ਨਾ। हाँ सेंटर से आ ना दोनों इधर खलार के। आओ जी आओ जी, यही जगह है, आ जाओ लौट लो। कहाँ और ज़्यादा है ना तो भाई उन्होंने पता है कि भाई आ रहा तो कैसे बाहर आ जाओ इधर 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 इधर। सही है, बाकी सुबह नाश्ते जो रहते हैं सुबह नाश्ता करा के कल लेके